आई रुक गई। थोड़ा सा डर लगता है। हाँ बेटा। हाँ रुक जा, दूर रह। मेरी जीभ कट जाती है जब छींक आती है मुझे, बता आने वाली हो रही है, रुक रही है बार बार। अब छींक आ गया तो कंसंट्रेट नहीं हो पाएगा। अंदर जाओ। क्यों? गर्मी हो रही है। फिर रुक गई, मतलब ध्यान बढ़ गया मेरा तो मैं इसलिए रुक गई अभी। फैन चला लूं? मम्मा आ गई। हाँ आ गई। रुको, हाँ अभी वो आएगी। एक बार वो ट्राई करते हुए तो एक ही आई है। और नो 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 आप नहीं। नो इधर आओ। गर्मी लग गई। कूलर तीन हो गई। रियल वाली चाहिए मेरी। हाँ हाँ रुक गई, रुक गई। माँ चीखा जरा। चलो आई तो सही। लास्ट टाइम मैंने गरम मसाले से ट्राई किया तो उससे नहीं आई थी बिल्कुल भी। आजा आजा आजा, आ रही है, आने वाली है, एक और आने वाली है अभी। अजीब सा, ये तो अजीब सी वाली आ गई है। एक बार लास्ट टाइम एक बार और ट्राई करती हूँ, फिर नहीं करूँगी। ओके आजा आजा आजा, अब नहीं आ रही। जुकाम सा हो गया थोड़ा। ओ गर्मी गर्मी गर्मी, देखो पसीने आ गए। पसीने आ गए हैं तो अब तो नहीं आ रही है। आ गई यानी थी, अब थोड़ा रुक गई है तो चलो प्लस आ गई है। ठीक है ठीक तो आ गई है। रियल छींक आ रही थी, कोई आर्टिफिशियल नहीं कर रही हूँ मैं, क्योंकि मैंने लास्ट टाइम मैंने मिर्च की वजह से मेरी छींक आई थी और अभी मेरी मसालेदार मिर्च और हल्दी वगैरह खत्म हो गई, मैं वो पलट रही हूँ तो उसकी वजह से छींक आई है। अभी इसमें कुछ असर नहीं हुई है। मुझे एडजस्टमेंट सिखाने पड़ेगा क्योंकि बच्चे भी सो रहे हैं। मैं अब डालती हूँ इसमें मिर्च मसाले।